चमन के फूलों पर रंगो आब तुमसे है, इस ज़मीन का हर जर्रा आफताब तुमसे है, ये फिजा तुम्हारी। शहीदों का लहू वो नूर है जिसकी तजल्ली से यकीन अफराद के कौमों के मुस्तकबिल संवरते हैं। इन्हीं की काविशों से आसमान और फिक्र दानिश पर नई सुबह बिखरती हैं, नए सूरज निकलते हैं। ज़िवकार आज़ादी वो नेमत है जिसके मुकाबले में कारून का खजाना और सिकंदर आज़म का जाहो जलाल भी हेज है। गुलामी की शबे तारीख लिपट कर जब आज़ादी की सुबह दिलनवाज तुलू होती है तो हजारों सितारों का खून वादी मशरक को लालाजाद बना देता है। वादी मशरक में खून की नदियाँ बह जाती हैं। चांद बेचारा अपनी आखिरी हिस्सी लेकर किसी बेवा की आंखों का आंसू बनकर रूहे पोश हो जाता है। ज़िवकार मेरा चश्मे तसव्वुर बड़े सगीरे पाको हिंद की वो गलियाँ देखता है जहाँ मुसलमानों ने हिंद पिन जाए गैर में सिसक रहे हैं। उनकी सिसकियाँ गुमनाम राहों और मंजिलों की तलाश में हैं। लफ्ज़े आज़ादी को कान तरस रहे हैं। ज़िवकार ऐसे में इस खौफज़दा माहौल में एक आवाज़ सुनाई देती है। गुलामी में काम आती है तदबीरें न शमशीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। जनाब वाला ये पाक धरती जो हमारी आन है, हमारी शान है, बल्कि हम सब की पहचान है। इसके हुसूल के लिए हमारे जवानों की गर्दनें कटी, बहनों के सुहाग लुटे, माओं के सहारे छिने और बूढ़े बुजुर्गों की निगाहों के सामने उनके बच्चे तीरों की जद में आए। ज़िवकार इस वतन के हुसूल के लिए, इस वतन के हुसूल के लिए हमारी माओ बहनों की इज्जतें ताड़ ताड़ हो गई और तब कहीं जाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत के करम से 14 अगस्त 1947 को हमारा वतन मार्ज़े वजूद में आया। चंद अशार के साथ मैं अपना मौजूद तेरे बहर से बैठती हूँ। उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, कायम रह के दरो दीवार हिला दो। जिस खेत से दहका को मियस्सर न हो रोजी, उस खेत का हर होशाए गंदम जला दो, उस खेत का हर होशाए गंदम जला दो। शुक्रिया। मौज़े सामईन, आज इस मजलिस में मुसलमान पर लफ्ज़ शायरी करने की जिसारत कर रहा हूँ, वो है आज़ादी। मत सहल हमें जानो फिरता है फलक परसों, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक परसों, तब ख्वाब के पर्दे से इंसान निकलता है। जनाबे वाला लफ्ज़ आज़ादी अपने अंदर बेपनाह मायने छुपाए हुए है। इसका एक मायने ये भी है कि जब कभी किसी गाज़िब ताकत से किसी मजलूम को गुलाम बनाने की कोशिश की जाए तो इस गरीब कौम के जाले सर पर कफन बांध कर निकलते हैं। ये तूफान बन जाते हैं और बीराम में आने वाली हर शय को खसो खाशाब की तरह बहा ले जाते हैं। जब जवान इकट्ठे होकर एक परचम तले जमा हो जाते हैं और अपनी गुलामी की जंजीरों को पिघला कर राख कर देते हैं तो इसी को अहले दिल आज़ादी कहते हैं और इसी तरह पाकिस्तान बनता है। सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था, सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था, फूल अब भी ना खिलते तो क़यामत करते। जनाबे वाला आज के दिन हमने अपने वजूद फिरंगी ताकत के बोझ को उतार फेंका है। ये वो कर्ज था जिसकी अदायगी हमने तू समेत अपने इस्लाफ के खून, अपनी बहनों की इस्मत, अपनी भाइयों की गर्दनों और अपने माओं के आंचल से की। और आज यही वक्त हमसे उम्मीद रखता है कि इसकी सरबुलंदी के लिए अपनी तन मन धन कुर्बान कर दें और एक मुहिब वतन होने पर सबूत दें। जनाबे वाला ये वतन हमसे तकाजा करता है कि हम तमाम रस्तों को छोड़ दें और एक अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का आहिया करें। अगर ऐसा होगा तो हमारा सब हिलाली परचम और जिस रैया पे लहराएगा। ना उम्मीद न हो इनसे एरह बरे फरदाना, ना उम्मीद न हो इनसे एरह बरे फरदाना, कम कोश तो है लेकिन बेज़ौक़ नहीं राही। आज का उन्वान जिस पे मैं तकरीर करने जा रही हूँ वो है जश्न आज़ादी। और मुझे आदम खाकी से अंजुम सह में जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा मैं कामिल न बन जाए। जनाब वाला पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है, इसको हासिल करने के लिए हमने बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। इसलिए हम यौम आज़ादी का दिन बड़े जोश व खरोश से मनाते हैं। पाकिस्तान बनने से पहले पूरे बड़े ज़मीन पर तकरीबन 100 साल तक अंग्रेज़ों का कब्जा रहा। अंग्रेज़ों के कब्जे से पहले पूरे बड़े ज़मीन पर मुसलमानों की हुकूमत थी। अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल करने के लिए मुसलमान मुसलसल जद्दोजहद करते रहे। क्या खूब कहा है किसी शायर ने,
जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तान तक न होगी दास्तानों में। जनाबे वाला, अल्लाह ताला मेहनत का फल ज़रूर देता है। यही वजह है कि बहुत सी कुर्बानियों के बाद आखिरकार 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा पाकिस्तान मारज वजूद में आया। इस दिन बड़े ज़मीन के मुसलमान अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हो गए और हम अपना एक अलग मुल्क हासिल करने में कामयाब हो गए। ये मुल्क हमने इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने के लिए हासिल किया है। क्या खूब कहा है इकबाल ने, खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी ज़मीन और आसमान इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। ताबीज़ बना के नाम वतन का गले लगा के, हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के, तेरे सारे खाक बुझा के, बस इतना कहने आए हैं, शुक्रिया पाकिस्तान पाकिस्तान, शुक्रिया मुस्कुरा पाकिस्तान पाकिस्तान, मुस्कुरा पाकिस्तान जिंदाबाद। क्या हमें पाकिस्तान के हालात व वाक़यात का अगर जायज़ा लें तो पता चलता है कि इस मुल्क को हासिल करने के लिए हमारे आबाओ-अजदाद ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी। हमारे आबाओ-अजदाद ने अपने घर बार लुटाए और उसके बाद फिर जाकर ये पाकिस्तान हमें मिला। कि ये हमें कोई किसी प्लेट में ट्रे में सजा घर नहीं मिला, बल्कि इसको बनाने के लिए लाखों सुहागनों की सुहाग उजड़े, बहनों के सरों से दुपट्टे लोचे गए, माओं ने अपने जिगर गोशे कुर्बान किए और जवान औलाद ने अपने वालिदैन को अपनी आंखों के सामने कुर्बान होते हुए देखा, तो फिर जाकर ये पाकिस्तान हमें मिला। और पता चलता है, अगर तारीख का मुताया करें तो जब पाकिस्तान में लोग जुटे पटे काफिले जब पाकिस्तान में आते थे तो पाकिस्तान में पहले से मौजूद लोग उनसे पूछते थे कि यार ये तुम्हारा बाजू किधर गया, ये तुम्हारा हाथ कहाँ है। खुदा की कसम ऐसे शवाहिद मिले हैं कि जो लोग वहाँ पे खड़े थे उनको उस वक्त मालूम हुआ जब पाकिस्तान के अंदर मौजूद लोगों ने उन्हें बताया यार कि तुम्हारा तो हाथ ही नहीं है। यानी इसको हासिल करने के लिए इतना जोश था कि अपने एजाज़ तक कुर्बान किए गए और उन्हें मालूम नहीं होता था कि हमारा कोई हाथ कटा हुआ है, बाजू कटा हुआ है, और खून की नदियाँ बहा दी गईं और उसके बाद जाकर ये पाकिस्तान हमें मिला जिसके साथ आज हम खेल रहे हैं। आज हमने अपने रब से और कायद की रूह से वादा करना है कि हमने इस पाकिस्तान के साथ हमेशा मुखलिस रहना है। हमने जो भी काम करना है इस पाकिस्तान की फसाद के लिए करना है। और एक और बात बताता चलूँ कि अपनी आज़ादी को हम हरगिज़ मिटा सकते नहीं, अपनी आज़ादी को हम हरगिज़ मिटा सकते नहीं। सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तेरी वादी वादी घूमूं, तेरा कोना कोना चूमूं, तू मेरा दिलबर जान, तू मेरा दिलबर जान, तू मेरा पाकिस्तान, तू मेरा दिलबर जान, तू मेरा पाकिस्तान, तू मेरा दिलबर जान। वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके, ये चमन तुम्हारा है। तुम हो नग़मा इसके, ये ज़मीं मुक़द्दस है। माँ के प्यार की सूरत इस चमन में तुम सब हो। बरगो
गुबार की सूरत